अब आगे जा देख ले। अरे यार हॉस्पिटल रही है, चलो मैं जा देख लो। एक बच्ची खा जा ना लखन पूरे आ साथ लो। हाँ भाई कुर्सी दे लो लो के साथ वेट हाँ कैसे में चाहिए तेरे डॉक्टर साहब खांसी बेचा आ रहा है। खांसी हो गया हाँ बेचा ही खांसी आ रहा है डॉक्टर साहब, थोड़ा चेक करो नी। चेक करेंगे ला चेक करते हैं यार। ओके डॉक्टर साहब। वो चेक मीटर लाइन कर चाहती तो पावर वाली है खांसी पावर वाली खांसी यार तेरे तो तू क्या उपाय है रो गिरो कोई तो बड़ा एक किया तो ब्रांडी लेनी पड़ी अब। ब्रेंडी बाकी चीज है ब्रांडी है पीणारी आ लिया नहीं कोई तेरे दवाई दी है क्या? दवाई है गरी खांसी दी खांसी दवाई जोरदार है लेसी तेरी खांसी सा खत्म हो जी जी तो एकदम हो जी तू आ ले दे दी मैंने वरना तो तू बड़ा आई ले तू बड़ा आ ले एक रात डॉक्टर साहब हो अब लेनी तो पड़ी। लेनी तो पड़ी भैया ले काम कर तू आ ले तेरी एकदम खांसी खत्म हो जी और की पूरी पट्टी सा लेनी है पूरी। हाँ एकदम पूरी लेनी है इतनी पट्टी तो क्या कर सुन वो छोटी को नहीं के अरे दिन में 2 लेनी पड़ी दो। हाँ अरे तो जनाई तेरी खांसी खत्म हुई पागल है एक सुबह लेनी है और एक शाम को लेनी है ठीक है। हाँ ठीक है 100 रुपये दे दे तुम 100 रुपया क्या रहा 20 रुपया पहला भी दे रहे हो पर्ची दा अब अरे 500 तो रुपया भाया बे तो पर्ची रहा कटिया डॉक्टर की फीस बात तो देनी पड़ी नहीं। सरकारी हॉस्पिटल में 5 रुपया ले सकलो काम दे। अरे भाई अब प्राइवेट है 700 रुपये काट दो 7 एक ना कार नहीं बड़ी प्राइवेट है। हमारे काम होगा चलो। डॉक्टर साहब से जी दो। अरे भाई जी टेंशन ना ले तू जा। डॉक्टर साहब से जी दो। अरे उजी भाई तू जा भाई कित लागियो क्या रो यार मत तो लागियो क्या रो अरे यार रोज कोई गड़बड़ होती बात तो पूछ जाओ। अरे यार वो पछ के नहीं है ऐसे डॉक्टर साहब जी दो। अरे बावड़ा ये उधर का कर के तुम मुझे आकाशी की चीज है तो क्या करी ब्रांडी रो मतलब क्या है डॉक्टर साहब ब्रांडी रो मतलब है दारू हैं हां दारू घर का घर के तो मुझे आकाशी की चीज है बावड़ा ठीक है